तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। तो फिर से एक नया वीडियो में आपका स्वागत है। तो जय श्री राम बोल के आज का नया व्लॉग स्टार्ट करते हैं। फिलहाल दोस्तों आज बताना आप लोग को कैमरा व्यू कैसा मिल रहा है। फिलहाल मैंने थोड़ी बहुत कुछ नया ट्राई किया इस बार। मस्त जोक मारा रे। आप लोग बताना भाई, बहुत दिनों से घर पे बैठा हुआ हूँ और निकल भी नहीं रहा था रूम से। भाई बहुत बोर लग गया था। आज थोड़ा निकल के आया हूँ। शाम का वक्त हो चुका है, अभी 4:16 हो चुका है। तो यहाँ पे लगता है रेड सिग्नल पड़ गया है। तो फ़िलहाल कुछ करने के लिए तो आया नहीं हूँ, बस ऐसे थोड़ी बहुत निकल के आ गया था मैं। फिर सोचा कि वीडियो भी बना लेते हैं, एक थोड़ा बहुत राइड भी हो जाएगा, चल भी लेंगे। अंकल जी अच्छा रोड से आए हो। फ़िलहाल लोग यहाँ पे कुछ रूल्स तो फॉलो करते नहीं है, वो लोगों की सबसे अच्छी बात है। फ़िलहाल वॉइस क्वालिटी बोलना आप लोग कैसा लग रहा है। और भाई मैं तो पूरा जैकेट वैकेट लगा के आया हूँ, मतलब हुडी लगा के आया हूँ आज, क्योंकि ठंड पड़ रहा है भाई असम में। ओ अंकल, ये बोतल रास्ते में नहीं फेंकना चाहिए भाई। कार वालों को तो कुछ नहीं होगा, बाइक वालों का बहुत कुछ जाएगा इसमें। अरे कहना क्या चाहते हो? फिलहाल ऑडियो क्वालिटी बताना आप लोग कैसा लग रहा है आप लोग को। थोड़ा लीन कर लिया जाए बाइक को। R15 लिया ही तो है लीन के लिए। वैसे ये जो स्पोर्ट्स बाइक होता है ना, सुपर स्पोर्ट वाला, इन बाइक को लीन करने में बड़ा मज़ा आता है। वो जो नेकेड बाइक होता है, ड्यूक को छोड़ के बाकी सबका बात बोला हूँ कि ड्यूक का वेट कम है और बहुत एजाइल बाइक है वो भी, मतलब उसका एजाइल कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है ड्यूक का। बाकी डोमिनर मेरे पास जो पहले था ना, वो सब मतलब लीन करने में इतना बड़ा मज़ा नहीं आता था, लेकिन इस बाइक को बड़ा मज़ा आता है भाई। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। अभी धूप चला गया है बिल्कुल, और मैं इस कर्वी रास्ते पे कर्वी बनते हुए, यार ये सब कर्व ना थोड़ा बहुत मेरा भी फट जाता है, क्योंकि इतना ज़्यादा एक्सपर्ट तो हूँ नहीं ना। स्लो कर लेता हूँ, कहीं सो गया ना बीच रास्ते पे बहुत इज्जत मिलेगा भाई। बाइक तो टूटेगा ही। हाँ देखा आपने ने, बीच में मतलब गिट्टी गिरा होता है, ये बहुत खतरनाक होता है भाई बिल्कुल। बाकी यहाँ पे आप राइट साइड में वो सीधा चले जाओगे ना, तो आप लोग को बॉर्डर क्रॉस करने का एक सौभाग्य मिलेगा, मतलब असम से शिलोंग जाने का। फिलहाल हम जा नहीं रहे क्योंकि परमिशन है नहीं भाई, सरकार की परमिशन नहीं भाई, घर की परमिशन चाहिए। पकड़ा गया ना बहुत पिटेगा मेरे को पकड़ के। चलो थोड़ी आगे चलते हैं। फिलहाल अपने स्टेट पे रहते हैं, ज़्यादा घूमते फिरते नहीं है, क्योंकि वीडियो मैं अपलोड करूँगा ना, अपलोड करने के बाद अगर दिख गया किसी को कि मैं शिलोंग घूम रहा हूँ जाके, फिर तो फटका पड़ने वाला होगा। यहाँ पे दोस्तों एक बात तो मस्त ही लगता है, मतलब ऐसा लगता है ना वो उस साइड वाली गाड़ी आके टकरा जाएगी, लेकिन टकराएगी नहीं भाई, डिवाइडर है। कोई अगर टकराएगा तो डिवाइडर में टकराएगा आके। अरे कहना क्या चाहते हो? फिलहाल दोस्तों इस बाइक को ना अगर आप कर्व में चलाने के लिए ले रहे हो या कॉलेज जाने के लिए, फिर तो भाई मस्त है। और 200 रुपये का पेट्रोल भराओ और निकल लो, कौन फ़र्क पड़ता है। बाकी दोस्तों यहाँ पे एक ही डर लगता है, बस बीच में हमें गिट्टी विट्टी आ गया ना तो ढराम करके गिरूंगा एकदम। वैसे इसका टायर भी मेरे को, जो फ्रंट का टायर है वो तो रेडियल है, बाकी पीछे का मेरे को लगता नहीं है इसका रेडियल होगा। और बाकी जल्दी एक मॉर्निंग राइड आने वाली है चैनल पे, आप लोग देखते रहना। उसका भी मैं सोच रहा हूँ मतलब किस तरफ जाऊँ, गुवाहाटी का सुबह सुबह किस तरफ का मतलब नज़ारा अच्छा होगा। फिलहाल मेरे को कुछ इतना पता तो है नहीं, तो आज मैं अकेले निकल के आ गया। मतलब हर रोज़ कौन मिलेगा भाई, इसलिए मैं आज अकेला निकल के आ गया। तो चलो वीडियो भी बना लेते हैं और अकेला सोलो राइड भी कर लेंगे। कभी कभी जीवन में अकेला चलना भी चाहिए भाई, क्योंकि पैदा तो अकेला ही हुआ था ना।
जुड़वा थोड़ी पैदा हुआ था अबे साले मेरा माफ करना। जो हमेशा कोई साथ में रहेगा। यहाँ पे भाई ट्रक अंकल, या मैं ही गलत चला रहा हूँ पता नहीं। यहाँ पे स्पीड लिमिट 40 है। आपको लग रहा है कोई भी 40 में चल रहा होगा यहाँ पे? वैसे इस बाइक से ना मेरे को एक संतुष्टि पूरी मिली है भाई, माइलेज का। वाह। भाई रोड बना दिया गया है। यहाँ पे ABS काम में आ गया कम से कम। भाई ये रोड ना मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है, मतलब अभी नया नया बना के रखा है बस। यहाँ पे भाई अगर झट से ब्रेक करूँगा ना तो मतलब बहुत जल्दी ABS ट्रिगर हो जाएगा। ओहो, लगता है फ्लैट एरिया पे। ओ ये बढ़िया था भाई, ये बढ़िया था। लगता है मैं 5 बजे तक जितना दूर जा सकता हूँ ना वहाँ तक मैं ट्रैवल कर लूँगा शायद से, लेकिन उसके बाद लौट के आ जाऊँगा क्योंकि भाई मेरे पास बहुत सारा कपड़े नहीं है और अभी से मेरे को ठंड लगना स्टार्ट हो गया है और थोड़ी देर बाद क्या होगा पता नहीं। ये चुप है। फाइनली ये कहाँ, गॉडजिला था ना इसका नाम? गॉडजिला नहीं भाई, क्या बकवास कर रहा हूँ। इसका नाम क्या था? गोरिल्ला, गोरिल्ला, गोरिल्ला 450। भाई ये जो कीड़ा होता है ना रास्तों का, मतलब बीमारी, मैं इस साइड से रोबोटिक करने वाला था, दिमाग लगता है काम करना बंद कर दिया है मेरा। ओहो डोमिनर, मेरा पुराना दोस्त। पता नहीं वो बाइक अभी किसके हाथ में होगा। जिसके भी हाथ में होगा भाई अच्छे से चलाते रहना, क्योंकि मैंने तो बहुत प्यार से रखा था उसको। और दोस्तों आप लोग को इस वीडियो का क्वालिटी कैसा आ रहा है बताना भाई एक बार कमेंट सेक्शन में। और बाकी मैं आके कहाँ पहुँच गया, घंटा भी मेरे को पता नहीं है भाई। AC कोच, इस ठंडे में कौन ही AC लेगा? कोई ना कोई तो होगा AC लेने वाला जिसका खून गर्म होगा। हॉट ह्यूमन बीइंग, समझ रहे हो? द फूड स्ट्रीट। अरे फ्री फूड कहीं पे लिखा होता ना मैं वहीं पे घुस जाता भाई। वाह। चलो भाई थोड़ा रेस कर लिया जाए। तो भाई दोस्तों आप लोगों को कैसा लगा बताना ये वाला। भाई मेरे को सीधा रोड मिला था और बिल्कुल ही खाली था, तो इसीलिए थोड़ी बहुत रेस दे दिया। और वाह।
देखा, रास्ते के बीच में गड्ढा भाई, ये खतरनाक होता है 1 नंबर। हाँ हाँ हाँ, आओ आओ, बाप का रोड है ना। फिलहाल मैं आगे पहुंच चुका हूँ टोल गेट भाई। पहली टोल गेट, अगर गुवाहाटी से आओगे तो पहली टोल गेट आपको यहीं पे मिलेगा। पता नहीं इस जगह का नाम क्या है। वैसे बाइक का लगता है फ्री होगा, गुवाहाटी वालों का फ्री होना चाहिए। अबे साले, नहीं तो भाई हर रोज अगर कोई आएगा तो कितना पैसा देगा। भाई हमने सोचा मेरे को रुकाया है कैमरा लगाने के वो, कि नहीं भाई मेरे को क्यों ही रुकाएगा, क्योंकि मैं तो गुवाहाटी वासी हूँ ना अभी। अबे साले, इधर से जाना है क्या? चलो एम्बुलेंस के पीछे लगा देता हूँ। 2 hours later. यार अभी आके मैं 4 लेन पे पहुंचा हूँ। यार एम्बुलेंस को उल्टा साइड से नहीं करना चाहिए। अरे कहना क्या चाहते हो? भाई वाइट वाला स्कॉर्पियो तो अच्छा लगता है, लेकिन ब्लैक का अलग स्वैग है भाई, उसका कोई मैच नहीं है। एक ब्लैक फॉर्च्यूनर और एक ब्लैक थार। भाई एक बात तो बोलना पड़ेगा, सफारी नहीं, हैरियर मेरे को बड़ा मजा आता है ब्लैक कलर में। क्या सूट सेक्सी लगता है भाई। तो चलो थोड़ी बहुत रोड तो खाली है। भाई ऐसे अगर खाली रोड मिलता रहा ना, मस्त लगेगा। यहाँ पे भी है पुलिस अंकल, सेंटर होगा किसी चीज़ का। भाई पूरा फौज खड़ा है यहाँ पे। क्या हो रखा है भाई, कुछ बन रहा है क्या पता नहीं। डिब्रूगढ़ 414 किलोमीटर मार दे क्या एक रात में? यार कोई साथ में होगा ना तो मैं मार दूंगा, कोई बड़ी बात नहीं है। तो फिलहाल और ज़्यादा आगे तो जाएंगे नहीं, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा आगे चले जाएंगे तो दिक्कत हो जाएगा। एक मतलब ओवरब्रिज जैसा मिलेगा, वहाँ से लौट के आ जाएंगे। तो चलो थोड़ी आगे जाके आपसे मिलते हैं। 2 hours later. तो और दोस्तों यहाँ पे जो रोड बना है ना, वो कंक्रीट का बना होगा शायद से। पता नहीं, ये वाला शायद से ज़्यादा ड्यूरेबल हो सकता है। यहाँ पे देखो बहुत सारी झाड़ू वाड़ू रखा है भाई, मेरे किसी काम का तो है नहीं, क्योंकि मैं तो हफ्ते पे नहीं महीने पे एक बार झाड़ू मार लेता हूँ। प्रैक्टिस रहनी चाहिए, कभी काम आ सकता है। समझने वाले समझ जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों रोड तो ठीक ही है, लेकिन बीच में भाई थोड़ी बहुत मतलब उबड़ खाबड़ है, जिससे जो राइडिंग एक्सपीरियंस कार का तो पता नहीं, लेकिन बाइक का थोड़ी ओहो अंकल, बाइक का थोड़ी बहुत खराब हो जाता है। भाई रोड में इतना सारा बम्प क्या कर रहा है भाई? भाई फिलहाल कहीं पे रोक के ना वीडियो में ऑफ कर लेता हूँ, क्योंकि मेरे को लग नहीं रहा है कि थोड़ी दूर तक यू टर्न है यहाँ पे।
चलो दोस्तों ये वाला वीडियो यहीं पे एंड कर लेते। ओ भाई साहब यहाँ से नहीं भाई, थोड़ा आगे निकल लेता हूँ। ओ भाई मारो मुझे, मारो मुझे, मारो। तो चलिए दोस्तों ये वाला वीडियो यहीं से एंड करते। तो वीडियो क्वालिटी और वॉइस क्वालिटी कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना भाई। आप लोग का फीडबैक के साथ मैं अपना क्वालिटी इम्प्रूव करने का सोचता हूँ, ये चुप है। जितना मेरा फाइनेंस के हिसाब से कर सकता हूँ। तो चलिए वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। तो वीडियो कैसा लगा बताना। तो जय हिंद।